कोई नहीं चल रहा, ऐसे तुम्हारे चक्कर में कोई मरता नहीं फिरेगा। हाँ तो मुझे सिखा रही है, तुम्हें देख के चलना चाहिए। बस तेरा भला हो। अब अकेले में चलते रहती है इसकी माँ का। रुक तेरे को बता देती। भाई रोकियो, तेरा तो गेम बचाना पड़ेगा। बता रही है अंधी हो क्या? गू खा गया यो घर से। क्यों ये क्या हुआ है? इधर आ, ये क्या किया? ये क्या किया? तो मैंने खा के फेंक दिया, मुझे लगा रोड पे गिरेगा। अच्छा तुम लोग साइड से क्यों आ रहे हो? अबे कोई मेरी बाइक इसके ऊपर चढ़ के आती, स्लिप हो जाता, क्या करता बता? ऐसा हटा, बड़ा हरामी हो। ले सही है, फेंक इसके ऊपर ही फेंक।